अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप सभी मेरे भाई? माशाअल्लाह, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। अगर कोई शख्स को खांसी हो, सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो, कोई शख्स को बहुत ज्यादा खांसी आ रहा हो, तो उस शख्स को क्या करना है कि एक गिलास पानी लेना है और पानी पर 41 मरतबा रब्बी इन्नी मगलूबुन फंतसिर पढ़ करके दम कर देना है और दम करके पी जाना है। तो इंशाअल्लाह उस पानी की बरकत से उस शख्स का खांसी बिल्कुल खत्म हो जाएगा।